अस्सलामुअलैकुम, कैसे हो दोस्तों? ठीक हो, खैरियत से हो? तो आज हमारे यहाँ फिर बारिश का मौसम है। आप देख सकते हैं हवा बहुत ज़्यादा तेज़ चल रही है, लेकिन यहाँ पर अंधेरा बहुत ज़्यादा है। और आज जो है इस सर्द मौसम में हम लोग कलूल बना रहे। अस्सलाम वालेकुम नेमत भाई। नेमत भाई कैसे हो? ठीक हो, खैरियत से हो? आज क्या बना रहे हैं नेमत भाई? कलूल। ये देखे हमारा नेमत भाई जो है आज कलूल बना रहे हैं यहाँ पर। और ये हमारे नेमत भाई है, ये देखे आप। हाँ माशाल्लाह, बिल्कुल बिल्कुल मियाँ बल मियाँ, मियाँ बल मियाँ, मियाँ मियाँ। तो ये देख लिया आपने। अभी हम आपको यहाँ का मौसम दिखाएंगे। ये यहाँ का मौसम है यार, अंधेरा है बहुत ज़्यादा, कुछ नज़र नहीं आ रहा है। और ये देख सकते हैं आप, ये जो है हमारा मामू का बेटा है मंसूर, ये भी आ रहा है यहाँ पर। और देख सकते हैं मौसम जो है, अभी बारिश भी हो रही है और आसमान भी गरज रहा है। ये देख ले आप। चाँद जो है अभी नया चाँद निकला या 2-3 दिन का। ये है विशाल भाई, ये निज़ार भाई, ये हमारा रूम है। ये विशाल भाई क्या है, वो ये जगह है, बिस्तर है। ये निज़ार भाई, ये हमारा, ये जो है हमारा रबाब पड़ा यहाँ पर। ये लोग जो है वो रबाब भी वो करते बजाते हैं यहाँ पर, शोल करते। फिर ये रबाब ही हमारा। तो चलो भाइयों, ये रही हमारी आज की वीडियो। इंशाल्लाह फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और ये नेमत भाई जो नमक नमक आप चेक करें नेमत भाई, आप खुद ही चेक करें, टेस्ट मैच करें आप, नमक वमक बराबर होगा तो फिर इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट टाइम भी हमारे साथ नेमत भाई आएंगे। और आप लोग कमेंट में बताएंगे नेमत भाई ने कैसे बातें मत की। सही पेप्सी लाएगा, अभी जाएगा। हाँ अभी लाएगा। चलो दोस्तों, बिल्कुल इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। सही है नेमत भाई, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम।